हेलो साथियों, गुड मॉर्निंग। मुझे कब से बहुत प्रॉब्लम थी, तो मैं नज़दीकी मेरे राजगढ़ क्षेत्र में विश्वास सर्जिकल हॉस्पिटल है, जहां जियो ई मित्र का व्यवस्था है। मैंने वहां पे अपना जाके इलाज करवाया और डॉक्टर पांडे जी ने मेरा इलाज किया। मुझे कफ प्रॉब्लम थी और 3 दिन दवा खाने के बाद मुझे बेटर रिलीफ है, बहुत ही आराम है। और मैं सब चाहूँगा कि सब जाएं वहाँ ई क्लिनिक से, जियो मित्र ई क्लिनिक से उपचार कराएं। इट्स बेटर, बहुत ही बढ़िया है और आपको हर विभाग के हर डॉक्टर मिलेंगे। जिस चीज़ से दिक्कत होगी उसके डॉक्टर आपको मिलेंगे, उसके स्पेशलिस्ट मिलेंगे आपको वहाँ पे। और मुझे कब प्रॉब्लम थी, मुझे उसके स्पेशलिस्ट ने मेरा इलाज किया, दवा लिखा जो कि मैं ले रहा हूँ और बहुत ही बढ़िया रिलीफ है, उससे मुझे आराम है। जय हिंद, जय भारत। आज ही अपने नजदीकी जियो मित्र क्लिनिक में जाए और अपनी सारी परेशानियों को दूर भगाए। जियो मित्र ये क्लिनिक भारत के अनेक राज्यों में स्वास्थ्य सेवाएं प्रदान कर रहे हैं, जैसे हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, असम, झारखंड, छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, राजस्थान। अधिक जानकारी के लिए आज ही हमें कॉल करें 885-821-3261।